हेलो बच्चों, टुडेस टॉपिक है हमारा जो इंग्लिश के हमारे अल्फ़ाबेट्स है A to Z, उसको हिंदी में कौन कौन से लेटर आते हैं या कौन कौन से अक्षर आते हैं। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। अच्छे तरह से ध्यान से सुनो। ए का है ओ, ए ओ। बी का कौन सा है ब। सी क। डी ड। ई ए। एफ का कौन सा है फ। जी ग एच ह। आई ई छोटी ई, आई का कौन सा है छोटी ई। जे ज। के क। एल ल। एम म। एन न। ओ पी प। क्यू क। आर र। एस स। टी ट। यू अ। वी व। डब्ल्यू व। एक्स वाई य। जेड ज। थैंक यू। इंग्लिश टू हिंदी अल्फ़ाबेट के हिंदी लेटर्स पढ़ने के लिए वीडियो हेल्पफुल रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।